खर्राटे बंद करने के लिए हमें इस तरह के खान पान का ध्यान रखना चाहिए। खान पान में थोड़ा सा बदलाव आपके खर्राटे की समस्या से आराम दिलाने में मदद कर सकता है। आइए जानते हैं खर्राटे बंद करने के लिए किन फ्रूट्स का सेवन करना फ़ायदेमंद होगा। खर्राटे बंद करने के लिए ओमेगा 3 फैटी एसिड बहुत काम का होता है। खर्राटे बंद करने के लिए ओमेगा 3 की भरपूर मात्रा जिस भी खाद्य पदार्थ में पाई जाती हो उसका सेवन करें, जैसे चिया सीड्स, अलसी, अखरोट, सैल्मन मछली आदि। सेब में मौजूद पोटेशियम खर्राटे बंद करने में मदद कर सकते हैं। सेब का सेवन करने से ब्लड वेसल्स बेहतर काम करते हैं, जिससे खर्राटे जैसी समस्या से राहत मिलती है। खजूर तासीर में गर्म होता है और शरीर में गर्मी पैदा करता है। दूध में भीगे हुए खजूर खाकर सोने से खर्राटे बंद करने में मदद मिलती है, जो सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। अदरक में मैग्नीशियम, पोटेशियम और जिंक जैसे मिनरल्स पाए जाते हैं, जो ब्लड सर्कुलेशन को बेहतर करके खर्राटे आदि की समस्या को कम करने में मदद करते हैं। अनानास लाल और सफ़ेद रक्त कोशिकाओं को बूस्ट करके ब्लड सर्कुलेशन को बेहतर करता है, जिससे खर्राटे आदि की समस्या नहीं होती और नाक में सूजन की संभावना भी कम हो जाती है। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा के नोटिफिकेशन पाएं, मेरा मोटिवेशन बढ़ाएं।